हेलो, गुड इवनिंग. गुड इवनिंग मैम। यस आई एम ना गुड इवनिंग. ओके, लेट्स स्टार्ट. मेरा आज आई डोंट नो वेयर ही इज. सो वी कंप्लीटेड सिक्स क्वेश्चन इन द लास्ट क्लास. मृदुला, यू आर नॉट हेयर, व्हाई? मैम देयर सम नेटवर्क इश्यूज। ऑल राइट, ओके. सो anyway, we started with the volume concept. So far we have completed the surface area of every of different figures, right? Now we have started with the volume. So I'm just giving you a quick revision. So volume, अभी तक हमने दो figures का पढ़ा है. One is the cuboid, right? Cuboid के volume के लिए आप The formula is length into breadth into height. All right. And second, cube. So cube means uska to sab barabar hota hai. So that means L cube or A cube, whatever you can say, right? So these are the two formula we have started so far. All right, Mindula? Yes, ma'am. Okay. So let us start with question number 7. Yes, hello Miraj, can you hear me? Yes ma'am, hello. Okay, welcome to the class. So Thank I'm you. Starting with question number 7. Now it is saying that a godown measures this. So these are the dimensions of the godown given to you. Find the maximum number of wooden crates, each measuring this, that can be stored in the godown. ठीक है, अब आपको dimension godown का भी दिया है and you are also given the dimensions of the wooden crate. And you have to tell me how many मैक्सिमम नंबर ऑफ हाउ मेनी लाइक वुडन क्रेट्स कैन बी स्टोर्ड इन दैट गोडाउन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल अब इसमें क्या करेंगे, हम वॉल्यूम निकालेंगे पूरे गोडाउन का, राइट? कि उसकी कितनी कैपेसिटी है. कैपेसिटी मतलब वही होता है वॉल्यूम. तो गोडाउन का कितना वॉल्यूम है, फिर वुडन क्रेट का कितना वॉल्यूम है, यानी एक वुडन क्रेट कितना स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, फिर हम देखेंगे कि कितने फिट हो सकते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल we will do it like this. For go down now your length is how much, 40 meters, right? Breadth is 25 meters and the height is 15 meter. So you calculate the capacity of go down. Capacity matlab volume, theek hai. So this is length into breadth into height because it is a cuboid, isn't it? Yes, Mridula? Okay, so we will use the formula for the cuboid in this case. Now put the values. So you get 40 meters into 25 meters into 15 meter. Okay, now you multiply this and tell me. चलिए पहले इसको करते हैं. देखो 40 into 25 is easy. इसमें जीरो तो यहाँ आ जाएगा एंड देन 4 × 25 इज 100, राइट? यस मैम. तो 100, अब मैं मीटर को बाद में लिखूंगी, तो 100 × 15 मीटर क्यूब. मैम इट्स 1000. ओ सॉरी, 1000 × 15 मीटर क्यूब. सो यू डोंट हैव टू मल्टीप्लाई नाउ, इट्स इजी हो गया ये, ठीक है? ओके, नाउ कम टू वुडन क्रेट. For a wooden crate. Now, what is the length? 1.5 meters. Breadth is 1.25 meter. And the height is 0.5 meter. So, you calculate the capacity or volume. Volume, likh lo isko, of one wooden crate. Again, it's a cuboid, so we are going to use the formula for the cuboid. Okay, this is equal to 1.5 into 1.25 into 0.5. Now, remove the decimal first of all. 15 by 10 into 125 by 100 and into 5 by 10. Yes, Hamna, fine.
Yes, ma'am. Okay. Now you just multiply the numerator and tell me what are you getting. Everybody multiply this thing. Nine three seven five. Okay, divided by how many zeros? You have 1, 2, 3, 4. So just put a decimal here, right? Meter cube. All right. Fine. Yes, ma'am. ठीक है. तो अब हमने गोडाउन का भी वॉल्यूम देख लिया, यानी उसका कैपेसिटी कितना है और एक वुडन क्रेट की कितनी लाइक कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर रहा है. अब हमको देखना है कि कितने वुडन क्रेट्स उस गोडाउन में फिट हो सकते हैं. So we will write like number of wooden crates. Maximum ना. Okay, पहले okay यहाँ पे अभी हम maximum नहीं लिखेंगे. I'll explain क्यों नहीं लिखेंगे. अभी आप सिर्फ number लिखिए या इसको पूरा लिखिए. Number of wooden crates that can fit into go down. ठीक है. अब ये क्या होगा, तो इसमें पूरे गोडाउन का जो वॉल्यूम या कैपेसिटी हमने लिखा है, तो कैपेसिटी ऑफ गोडाउन एंड डिवाइडेड बाय लाइक कैपेसिटी ऑफ वन वुडन क्रेट या वॉल्यूम ऑफ वन वुडन क्रेट. ये क्यों किया, ये समझ में आया? Why I'm doing this? देखिए मिराज, अब ये इसलिए किया है या किसी को प्रॉब्लम है कि लाइक मैंने ऐसे क्यों लिखा? ओके, आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग दिस थिंग. गिव मी सम स्पेस हियर. सी फॉर एग्जांपल, आपके पास कोई टोटल वॉल्यूम है कितना, 10 meter cube. यस मिराज, ठीक है. अब आपके पास लेट्स से कुछ ब्रिक है, ठीक है. एक ब्रिक का जो वॉल्यूम है वो 2 meter cube है. अब आप ये बताइए कि इतने स्पेस में कितनी ब्रिक्स आ सकती हैं, तो आप कैसे करेंगे? लाइक दो दो, आप दो दो ब्रिक को साथ में रखेंगे, राइट? ऐसे रखते चले जाएंगे, राइट? एंड देन यू विल सी कि 10 कब हो जाता है. लाइक दिस इज 2, 2, 2, 2, 2, तो आप कितनी बार 2 ऐड करेंगे? लाइक 5 times, ठीक है. तो यानी कि 5 brick जो हैं, जब 5 पूरी हो जाएंगी तो 10 meter cube वॉल्यूम हो जाएगा ना, isn't it? Like एक ब्रिक का 2 meter cube, फिर सेकेंड ब्रिक का 2 meter cube, फिर ऐसे आपका थर्ड ब्रिक का 2 meter cube, राइट? Yes, ma'am. हाँ, सॉरी अगेन. सो अब आपका टोटल वॉल्यूम बन गया 10 meter cube. तो आपने देखा कि अब जो मैक्सिमम कैपेसिटी थी उस स्पेस की वो इतनी थी, तो इससे ज्यादा ब्रिक्स तो नहीं आ सकती, यानी आपकी 5 brick आ सकती हैं. तो आप देख सकते हैं कि ये 5 आंसर कैसे आएगा, कि अगर आप इस 10 meter cube को इस एक वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे, सो यू विल गेट दैट नंबर 5. यस यस मैम. हाँ, तो सेम थिंग आई एम डूइंग हियर. सो आई एम जस्ट डिवाइडिंग द वॉल्यूम ऑफ द गो डाउन डिवाइडेड बाय वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय वन वुडन क्रेट. ओके, नाउ पुट द वैल्यूज हियर. ये कितना आया था कैपेसिटी ऑफ गोडाउन? 1500. एंड डिवाइडेड बाय इतना ही आया था ये 1500, या कुछ गलती हो गई है इसमें?
यस इज दिस राइट क्वेश्चन में देखो 40 गिव मी अ मिनट 40 इंटू 25 इंटू 15 राइट 10 इंटू 25 इंटू 15 यस ओके ठीक है चलिए एंड डिवाइडेड बाय दिस 0.9375 ठीक है अब देखो मीटर इसमें कोई यूनिट नहीं आएगा बिकॉज ये भी मीटर क्यूब था एंड दिस इज ऑल्सो योर मीटर क्यूब सो दे बोथ कैंसल आउट तो ये एक नंबर आएगा नाउ यू विल गेट ओनली अ नंबर राइट विदाउट एनी यूनिट चलिए नाउ यू हैव टू डू दिस कैलकुलेशन अब इसको कैसे करेंगे सो फर्स्ट स्टेप यू रिमूव दिस डेसिमल डिवाइडेड बाय 9375 And now you will write how many zeros? 4. 1, 2, 3, 4. Yes, Hamna? Okay. Now try to simplify this thing. चलिए अब इसके ये वाले जीरो भी अलग कर लेते हैं आई एम जस्ट राइटिंग 15 इंटू ऐसे करके ठीक है अब इसको 15 को करो डिवाइड 5 से तो 5 इंटू 3 एंड देन 5 इंटू 1 43 5 8 सो 40 30 37 में जाएगा 7 टाइम्स 35 एंड 25 ओके आई एम गेटिंग दिस अगेन 3 से हाँ ये 3 से चला जाएगा सो 3 इंटू 1 एंड 3 इंटू 6 इज 18 Then 3 into 2 is 6, 15, 3 into 5, 6, 25. So, ab mere paas aaya 1000 upon 6, 25 into again this 1, 2, 3, 4. Theek hai, thoda simplify ho gaya. Right? Okay. So, ab hum kya karenge? Ab isko divide phir se ye wale 5 se karte hai, isko thoda aur chota number ho jayega. Yeah, yes. Yes, ma'am. चलिए फाइव से करिए तो फाइव ये हो गया एंड देन फाइव इंटू वन फाइव इंटू टू इज टेन 25 चलो फिर से करो फाइव से तो ये हो गया 40 एंड डिवाइडेड बाय फाइव टू जो 10 एंड कितना आया 25 फाइव फिर से करिए फाइव एट जो 40 एंड फाइव इंटू फाइव इज 25 चलो अब मैं फिर से अगर इसको एक जीरो इधर ले लूँ See, this is how you make your calculation simple. अगर आप अभी divide करोगे वैसे तो गलती हो सकती है आप इसको ऐसे कर लिखो कि एक जीरो इसके साथ लिखो और यहाँ पे तीन जीरो को रहने दो ठीक है एंड देन इन डिविजन यू हैव योर फाइव यस मृदुला यस मैम ठीक है अब फिर से इस 80 को फाइव से करिए तो फाइव इंटू वन एंड फाइव इंटू वन इज फाइव एंड देन 30 तो फाइव इंटू सिक्स इतना हो गया Now this has become simple. ये कुछ गलती हो गई है इसमें क्या? Oh, 16000 I'm getting. I should get a point here. थाउजेंड था ये और मेरा नो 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 देयर इज सम मिस्टेक इन द कैलकुलेशन जस्ट अ मिनट नाउ लेट मी जस्ट चेक माय कैलकुलेशन विद द हेल्प ऑफ माय कैलकुलेटर ताकि मुझे पता चले कहाँ गलती हुई है गिव मी अ मिनट All of you, please check and tell me where I have done a mistake. अच्छा चलो ये तो ठीक है दिस इज फाइन अब ये वुडन क्रेट का क्या चेक कर दो ओके दिस इज ऑल्सो फाइन Now check this division. See me kuch hua.
What is the answer in your book? Can somebody tell me? Let me check. Ma'am, 16,000. 16,000. फिर तो ठीक आ रहे हैं ना. यस हम. यस मैम. ओह सॉरी आई गॉट कंफ्यूज्ड. हाँ ठीक है. आई एम गेटिंग द राइट आंसर. आई एम सॉरी. या दिस इज द आंसर गिवन इन द बुक. ओके प्लीज नोट इट डाउन. अब ये कैलकुलेशंस थोड़ा अपने माइंड से करना. Should I scroll it? No, ma'am. Okay, have you done all of you? Mridula, have you done? Yes, ma'am. I have done. Miraj, have you done? Yes, ma'am. How was your test today? Ma'am, it was good. And when is your maths test? On Sunday. Sunday. Which chapter is coming? Ma'am, three chapters are coming. Which one? Polynomials, quadrilaterals, and surface areas and volume. Okay, so this chapter is coming. Yes, ma'am. Okay. So have you done the chapter in the school? Like complete chapter? Yes, ma'am. Okay. Next question. Okay, a solid cube of side 12 centimeter is cut into 8 cubes of equal volume. ठीक है, एक solid cube था. For bigger cube, I can write. Okay, now साइड की जो लेंथ है दैट इज 12 सेंटीमीटर. अब इसको हमने 8 क्यूब्स में कट कर दिया है इक्वल वॉल्यूम्स के. व्हाट विल बी द साइड ऑफ द न्यू क्यूब? अब आपको ये बताना है. तो पहले हम इसका वॉल्यूम निकालते हैं. बिगर क्यूब का कितना वॉल्यूम था? व्हिच इज, अब ये क्यूब है तो साइड क्यूब हो जाएगा इसका फॉर्मूला. यस. Now that means your 12 cube. So what is 12 cube? 12 into 12 into 12. What is the answer? Mridula, what is the answer? I'm at 1728. Yes, is this right? Yes, ma'am, I'm getting the same. Okay. Centimeter cube. ठीक है. अब हमने क्या किया कि इस वॉल्यूम को लाइक इतने इस वॉल्यूम के क्यूब को 8 क्यूब्स में कट कर दिया इक्वल वॉल्यूम्स के. तो जो न्यू क्यूब बना उसका वॉल्यूम कितना होगा? इसका 1/8 एग्जैक्टली. राइट, बराबर 8 हिस्सों में डिवाइड किया है. तो वॉल्यूम ऑफ न्यू क्यूब या स्मॉल क्यूब लिखो, स्मॉलर क्यूब इज इक्वल टू 8. इस कंप्लीट वॉल्यूम को हमने 8 जगह डिवाइड कर दिया है. सो 1728 डिवाइडेड बाय 8 सेंटीमीटर क्यूब एंड विच विल बिकम, इज इट डिविजिबल बाय 8? 8 into 2, 16, 12 में जाएगा, 8 means 8, 10, 48, yes. So 8 into 2 is 16, then I'll get 12. So 8 into 1 and then 48. 48 में कितना जाएगा? 6 time. So this is the volume of the new cube I'm getting. अब इस new cube का, smaller cube की side कितनी होगी? तो आपको volume पता है तो इसकी side निकाल सकते हैं. Yes. So that means अब volume of smaller cube इतना है. So that means पहले लिखो, let the side of smaller cube is x.
एक्स सेंटीमीटर, ठीक है? तो वॉल्यूम इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, एक्स क्यूब, राइट? अब वॉल्यूम आपको ऑलरेडी आपने निकाल लिया, विच इज 216 सेंटीमीटर क्यूब, विच इज इक्वल टू योर एक्स क्यूब. तो यहाँ से एक्स की वैल्यू निकल जाएगी, यस. सो दैट मीन्स क्यूब रूट ऑफ 216 इज इक्वल टू योर एक्स, राइट? अब क्यूब रूट कैसे निकालते हैं, एनीबडी रिमेम्बर? By finding the factors. हाँ, factors निकालेंगे अब इसके पहले. तो 216 का LCM लीजिए सबसे पहले. 2 से करिए इसको. So 2 into 1 and 0, 8. Then 2 into 5, 4. 4, 27. I think it's 6. Yes. So I'm just... ठीक है मिराज, याद है ये सब? अब क्योंकि क्यूब रूट निकाल रहे हैं तो तीन तीन का पेयर बनाना होगा. सो आई गेट 2 × 3 बेसिकली, राइट, विच इज इक्वल टू 6. सो एक्स विल कम आउट 6 सेंटीमीटर फ्रॉम हियर. सो दिस इज द साइड ऑफ द न्यू क्यूब. अच्छा, अब क्वेश्चन में क्या बोल रहा है वो? ऑल्सो फाइंड द रेशियो बिटवीन देयर सरफेस एरिया. तो हमें बड़े क्यूब का सरफेस एरिया और छोटे क्यूब का सरफेस एरिया निकालना पड़ेगा और फिर उसका रेशियो लेना पड़ेगा. सो लेट अस डू इट. सरफेस एरिया ऑफ बिगर क्यूब, विच इज हाउ मच? क्यूब का कितना होता है सरफेस एरिया मिराज? व्हाट इज द फॉर्मूला? स्क्वायर. 6a square, yes. So 6 into what is the side of the bigger cube? 12. ठीक है, और कितना हो जाएगा ये? 6 into 12 into 12, what is the answer? Hamna, what is the answer here? मैम 864 सेंटीमीटर स्क्वायर. अब क्योंकि देखिए सरफेस एरिया है तो स्क्वायर आएगा, यहाँ पे क्यूब नहीं आएगा. प्लीज रिमेम्बर दिस थिंग. नाउ ऑल्सो फाइंड आउट व्हाट इज द सरफेस एरिया ऑफ स्मॉलर क्यूब. विच इज 6 × 6 square. So this is 6 cube. Kitna ho jayega? 6 × 6 is 36 and 36 × 6 is 216 centimeter square, right? Okay, now you have to take their ratios. So ratio kiska nikalna hai? सरफेस एरिया ऑफ बिगर क्यूब डिवाइडेड बाय सरफेस एरिया ऑफ स्मॉलर क्यूब. दिस रेशियो यू हैव टू फाइंड. सो दिस इज 864 एंड डिवाइडेड बाय 216. यूनिट्स विल गेट कैंसल आउट फ्रॉम हियर. ठीक है, ये कैंसिल हो जाएंगी तो यू विल गेट जस्ट अ नंबर. कितना आएगा ये मृदुला? व्हाट इज द रेशियो यू विल गेट?
Its answer is 4. My 4 is shown. 4, okay. 4, okay, divide karke 4 aaya, that means the ratio is 4 is to 1, right? Like you are getting 4 upon 1, right? So you can write it as 4 is to 1. Yes, Miraj? Hamna? Okay. Is there any other question in the exercise? Oh, okay, one more question we have. Yes, Miraj, these last 3-4 questions, you should also practice well for your coming test. They can be asked. Okay. Now, a river 3 meter deep and 40 meter wide is flowing at the rate of 2 kilometer per hour. Theek hai. Chaliye, ab hum aise nika. Ab ye puch raha hai, how much water will fall into the sea in a minute? Ab ye minute aur hour mein to just confuse karne ke liye diya hai. To pehle aap apna answer hour mein calculate karenge and later you will convert that hour into minute. Right, Mridula? Theek hai, to abhi ye minute ko bhul jaiye. Ab तो हम ऐसा करते हैं पहले 1 hour के लिए कैलकुलेशन कर लेते हैं एंड देन उस 1 hour को हम बाद में मिनट्स में कन्वर्ट कर लेंगे. इन 1 hour यू विल राइट इन 1 hour. अच्छा अब यहाँ पे देखिए जो रिवर है वो 2 किलोमीटर पर आवर के रेट पे फ्लो कर रही है यानी कि 1 hour में ये 2 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करती है. यस हमना? Yes, ma'am. हाँ तो यानी कि उसने 1 hour में लेंथ कितनी कवर की विच इज 2 किलोमीटर लेंथ कवर की है राइट और ब्रेथ जो है रिवर की वो 40 मीटर गिवन है और जो डेप्थ है जिसको हम फॉर्मूले में एच मानते हैं दैट इज योर टी 3 meters. अब क्योंकि सब मीटर में है सो वी विल कन्वर्ट दिस किलोमीटर इनटू मीटर. कितना होगा ये अगेन कम टू दैट विच आई टोल्ड यू मिली सेंटी डेसी मीटर डेका हेक्टा किलो 2000 meters. हाँ चलो ठीक है मैं बस एक बार रिवाइज करा देती हूँ कि इसके अकॉर्डिंग कैसे करेंगे राइट. अब आपको गिवन है किसमें किलोमीटर्स में सो इसको नहीं काउंट करेंगे बिकॉज यू आर स्टार्टिंग फ्रॉम हियर एंड यू हैव टू गो हियर राइट. तो आप एक बार डिवाइड करेंगे 10 से फिर यहाँ पे एक बार और 10 से और एक बार और 10 से सॉरी मल्टीप्लाई करेंगे. क्यों करेंगे मल्टीप्लाई क्योंकि आप छोटी यूनिट की तरफ जा रहे हैं. यस मिराज? यस सर. हाँ जब आप छोटी यूनिट की तरफ जाते हैं तो आप मल्टीप्लाई करते हैं एंड व्हेन यू गो टुवर्ड्स अ बिगर यूनिट तो फिर आप डिवाइड करते हैं. तो यहाँ पे आपको 1000 से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सो द आंसर विल बी इन मीटर्स नाउ सो यू विल गेट 2000 मीटर. सो ये कन्वर्ट हो गया. अब 1 hour में कितना वॉल्यूम है रिवर का यानी कितना वाटर आ रहा है रिवर के अंदर 1 hour में ये वॉल्यूम ही होगा ना. यस यस मैम. हाँ तो हम ये देखना चाह रहे हैं कि 1 hour में सी के अंदर कितना पानी जाएगा सो दैट मींस कि 1 hour में रिवर का कितना वॉल्यूम है यानी कितना वाटर है. तो हम निकालेंगे वॉल्यूम ऑफ रिवर. अभी ये सारा कैलकुलेशन हम 1 hour के लिए कर रहे हैं वरना ऐसे रिवर का वॉल्यूम नहीं कैलकुलेट हो सकता है. चलिए विच इज योर लेंथ इनटू ब्रेथ इनटू हाइट एंड दिस इज 2000 इनटू 40 इनटू 3 मीटर क्यूब. हाँ कितना आएगा ये चलो 2 इनटू 4 इज 8 एंड 8 इनटू 3 24 I'm 2,40,000. हाँ तो 24 एंड देन 40 आई विल गेट हियर मीटर क्यूब. तो इतना इतना जो पानी है वो 1 hour में जाएगा सी के अंदर. अब आपको बताना है 1 minute में कितना जाएगा तो आर को मिनट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे. मैम 60 minutes. हाँ तो 1 hour हो जाता है कितना. मैम 1 hour is equal to 60 minutes. 60 minutes. ओके तो आपको आंसर किसमें चाहिए. ये आपका 1 hour में आया है इसको आपको मिनट्स में कन्वर्ट करना है सो दैट मींस यू हैव टू मल्टीप्लाई दिस थिंग बाय 60 राइट. ऐसे करेंगे ना.
क्या करेंगे? अच्छा हाँ, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो वो तो ये आ जाएगा ना कि 60 मिनट्स में कितना पानी जाएगा. यस ओके ओके सॉरी आई गॉट माय मिस्टेक. आई एम जस्ट टेलिंग यू हाउ टू डू इट. अब इसको ऐसे लिखिए, वाटर गोइंग इनटू सी इन 1 आवर, ठीक है, विच इज 240000 मीटर क्यूब, राइट. अब ऐसे वाटर गोइंग इनटू सी इन 60 मिनट्स देखिए 1 आवर को जस्ट आई हैव कन्वर्टेड इनटू 60, सो दैट मींस नो नो हाउ टू राइट इट. आप 1 मिनट ही लिखिए सीधा, यू विल गेट कंफ्यूज्ड. इन 1 मिनट एंड डिवाइडेड बाय 60 मीटर क्यूब. ये इज दिस पॉइंट क्लियर, ये कि ये कैसे लिखा है? यस मैम. सो दिस इज 6 × 4 = 24 एंड देन 3 zeros मीटर क्यूब. देखिए अगर थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, लेट मी जस्ट एक्सप्लेन इट अगेन. ये आंसर तो इसका यही है. अब जैसे आपको पता है कि 1 आवर इज इक्वल टू 60 मिनट्स. यस महराज. यस मैम. ठीक है, अब आपको आंसर एक्चुअली मिनट में चाहिए. मिनट निकालने के लिए यू विल हैव टू ब्रिंग दिस 60 हियर, राइट. दैट मीन्स 1/60 आवर इज इक्वल टू 1 मिनट. तभी आपका आंसर मिनट में आएगा ना. यस यस because I'm trying to get my answer in minute. So when I bring this 60 here in the denominator, so yahan pe idhar kya bachega right side mein minute, so that means ki agar r ko mujhe minute mein karna hai convert, so I'll divide it by 60. Is this point clear? Yes Hamna, any problem? No ma'am. Agar koi confusion hai mujhe abhi batao. ठीक है, ओके. नाउ दिस एक्सरसाइज इज ओवर एंड बिकॉज वी हैव टाइम, सो आई विल स्टार्ट विद द नेक्स्ट नेक्स्ट फॉर्मूला, आई मीन द नेक्स्ट फिगर. लेट मी शेयर माय स्क्रीन. Okay, so far we have completed volume of cuboid and volume of cube. So the next figure which we will study is cylinder. Now how does the cylinder look like? You all know. This is the height. ठीक है? Now what is the formula for the volume of a cylinder? Now try to understand कि ये formula कहाँ से आया पहले. देखिए इस cylinder को बनाने के लिए हम क्या करते हैं, जैसे let's say कि आप coin ले लीजिए, आपने एक coin लिया, फिर उसके ऊपर एक और coin रखा, एक और coin रखा, एक और coin रखा, right? I'm not able to see your screen. Oh okay, wait, let me share.
Is it visible now? Yes, ma'am. And is your NCERT book also visible? No, ma'am. Okay, leave it. मैं यही शेयर करती हूँ. चलिए ठीक है. एनीवे, वॉल्यूम ऑफ अ सिलेंडर, द फॉर्मूला इज, देखिए वॉल्यूम कैसे निकलेगा, आप इसका बेस का एरिया ले लीजिए और उस बेस के एरिया को हाइट से मल्टीप्लाई करिए, जैसे कि हम क्यूब क्यूबॉइड में करते हैं. हम क्या करते हैं क्यूबॉइड के केस में? सी, दिस वन इज द हाइट फ्रॉम हियर टू हियर, राइट? और ये जो इसका बेस है, दिस वन इज द बेस. नाउ दिस इज द लेंथ एंड दिस इज द ब्रेथ. तो इसका बेस का एरिया कितना हो गया? लेंथ इनटू ब्रेथ, राइट? सो वी आर मल्टीप्लाइंग द एरिया ऑफ द बेस इनटू द हाइट ऑफ द फिगर. तो हमें पूरे क्यूबॉइड का वॉल्यूम निकल जाता है, राइट? सेम थिंग वी विल डू इन द केस ऑफ सिलेंडर. सो हम क्या करेंगे, बेस एरिया मल्टीप्लाई बाय हाइट. तो ये मैं इसलिए आपको बता रही हूँ, लाइक इन केस यू फॉरगेट द फॉर्मूला, तो एटलीस्ट यू शुड नो द कॉन्सेप्ट कि वो फॉर्मूला कहाँ से आया था, ताकि आपको थोड़ा याद आ जाए, राइट? अब इसका बेस एरिया कितना है, बिकॉज बेस इज अ सर्कल, सर्कल हैज एन एरिया पाई आर स्क्वायर एंड द हाइट इज एच, सो द फॉर्मूला बिकम्स पाई आर स्क्वायर एच. सो यू हैव टू रिमेम्बर दिस, ऑलराइट? यस हमना, आर यू देयर? Yes, ma'am. चलिए, let us start with the exercise then. Now, this is the question. The circumference of the base of a cylindrical vessel is 132 centimeter. So you are given the circumference, which is 132 centimeter. Okay, and its height is 25 centimeter. How many liters of water it can hold? So that means liter mein aapko baad mein convert karna hai, and the conversion scale is also given in the question. Theek hai. अब हम पहले सरकमफ्रेंस से, देखिए आपको क्या निकालना है, हाउ मेनी लीटर्स, दैट मींस यू हैव टू फाइंड इट्स वॉल्यूम, राइट मृदुला? हाँ, तो वॉल्यूम निकालना है, तभी पता चलेगा कि कितना पानी उसके अंदर आ सकता है. वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या है, दैट इज पाई आर स्क्वायर एच. सो इन दिस फॉर्मूला यू नो द एच, सो दैट मींस फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू फाइंड व्हाट इज द वैल्यू ऑफ आर. अब ये R की वैल्यू हम यहां से निकालेंगे फ्रॉम द गिवन इंफॉर्मेशन. सो इट इज गिवन दैट सर्कमफ्रेंस इज इक्वल टू 132 सेंटीमीटर्स. व्हाट इज द सर्कमफ्रेंस फॉर्मूला? 2 पाई R, यस, व्हिच इज 132 सेंटीमीटर. सो योर R बिकम्स 132 डिवाइडेड बाय 2 पाई, राइट? यस. सो यू पुट द वैल्यू ऑफ पाई ऑल्सो. So this is 22 into 7. So this is the value of R. Ab isko simplify kariye. I think it will go by 11. 11 into 1 and no. Ha, 22 ho jayega, to 11 into 2 and then 11 into 2 again, 2 into 6 and then again 2 into 1, 2 into 3 and then 3 into 7 is 21 centimeter. I have got the radius. ठीक है, तो अब रेडियस आ गया है. नाउ कैलकुलेट द वॉल्यूम. क्या है ये सिलेंडर? ओके, वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर. विच इज 2 पाई आर, सॉरी, विच इज पाई आर स्क्वायर एच. Put the values 22 by 7 into R is 21 square.
into height. How much is the height, Hamna? So can I write it like this? 21 into 21 into 25 centimeter cube. Yes. So this 121 will go from 3, and now you have to multiply. Chaliye. Mridula, now you tell me, what is the volume? Mehraj, you also do the calculation here. Mehraj, are you there? 134650 centimeter cube. Wait. How much? 134650 centimeter cube. Yes, Hamna, are you also getting the same? Yes, ma'am. Okay. Now, see here. Ab aapko kis mein nikalna hai? Liter mein. But you know, the conversion scale is 1 meter cube is equal to 1000 liter. Yes, is this the formula? Or I have written it. Acha, isme already given a question. May I just leave it? What is given? That 1000 centimeter cube is equal to 1 liter. Let me just write it here. So you have 1000 centimeter cube is equal to 1 liter. Okay. Ab dekhiye, Mehraj, now try to understand this thing. Ye aapko centimeter ko meter liter mein convert karna hai, theek hai? Ab is conversion scale se kaise convert karenge? Aap kisko change karna cha rahe hain? You want to change this centimeter cube into liter, right? Please look here carefully, all of you. Any response? Are you big? Yes, ma'am. Kuch to bolo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Now look here carefully. Ab aapko ye centimeter cube ko, you want to convert this into liter. Ab aap is scale ko dekhiye. Look here. So you keep this centimeter cube here and then you take this 1000 this side in the denominator. Theek hai? So ye kitna bachega, yani centimeter cube, that means 1 centimeter cube is equal to 1/1000 liter, right? Yani ki agar aap centimeter cube ki jagah ye likh de, to aapka answer kisme aayega? Liter mein. Is this point clear? Theek hai? To isko hum aise likhenge, 34650, that means ki if I divide this by 1000, so I'll get the answer in liter. Is this point clear? Yes, Hamna? Yes, ma'am. Mehraj, any confusion here? See, इसको ऐसे ही करते हैं अब आपको like आप इससे confuse हो सकते हैं कि अब इसको 1000 को क्या करें, divide करें या multiply करें. तो ये कैसे पता चलेगा? आप देखिए कि आपका आपके पास किस क्वांटिटी में है. ठीक है, यू हैव योर आंसर इन सेंटीमीटर क्यूब. यानी आपको ये सेंटीमीटर क्यूब को हटाना है तो पहले आप इस सेंटीमीटर क्यूब की वैल्यू कैलकुलेट कर लीजिए कि एक सेंटीमीटर क्यूब कितना होता है. तो हमने यहाँ से सेंटीमीटर क्यूब की वैल्यू देख ली कि वो कितने आ रही है. अब जस्ट इस वैल्यू को उठा के सेंटीमीटर क्यूब की जगह पे रख देना है. दैट्स इट. ठीक है,
इस सेंटीमीटर क्यूब को एक एक्स की तरह मान के चलिए कि ये कुछ है, एक्स है, ठीक है। अब इस एक्स की वैल्यू यहाँ से निकाल लीजिए, जो भी वैल्यू आ रही है जस्ट पुट इट हियर। अब जो आपका आंसर आएगा वो इस एल की टर्म्स में आ जाएगा, सो यू विल गेट दिस एल हियर। यस यस हाँ हाँ ठीक है। बस नाउ जस्ट सिंप्लीफाई दिस थिंग, सो यू गेट 34.65 लीटर एज द आंसर। यस मृदुला, एनी प्रॉब्लम? नो मैम। ठीक है चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देन। The inner diameter of a cylindrical wooden pipe is 24 centimeter and its outer diameter is this, ठीक है। The length of the pipe given है, find the mass of the pipe if 1 centimeter of wood has a mass of this, okay। इस केस में देखिए आपके पास एक पाइप है, I'm just drawing the figure। ठीक है दिस इज द पाइप और ये कुछ इसका थिकनेस भी होगा, लेट्स से कि ये कुछ ऐसे है, ठीक है। जस्ट टू मेक इट क्लियर मैं कुछ ऐसे करके आपको दिखा रही हूँ। ऑलराइट नाउ आपको जो बताना है बेसिकली यू वांट टू फाइंड दिस वॉल्यूम बिकॉज आपको पाइप का मास बताना है। आपसे ये नहीं पूछा है कि पाइप के अंदर कितना पानी है, नथिंग राइट। अब मास मास मतलब आपको कुछ केजी या ग्राम्स में आंसर देना होगा, तो उसके लिए आपको कन्वर्जन स्केल क्वेश्चन में गिवन है। दैट मींस 1 सेंटीमीटर क्यूब, दिस इज गिवन दैट 1 सेंटीमीटर क्यूब हैज अ मास ऑफ 0.6 ग्राम इज इक्वल टू 0.6 ग्राम। ऑलराइट तो यहाँ से पता चल रहा है कि आपका जो आंसर आएगा, देखिए सब कुछ सेंटीमीटर में गिवन है राइट right? तो आप अपना आंसर सेंटीमीटर क्यूब में कैलकुलेट करेंगे एंड देन यू विल कन्वर्ट दैट इनटू ग्राम्स, सो यू विल गेट द आंसर इन ग्राम्स। इज दिस पॉइंट क्लियर? नो रिस्पांस। यस मैम। यस मेराज, इज दिस पॉइंट क्लियर? यस मैम। ठीक है अब आपको पाइप का पहले ये वाला वॉल्यूम देखना पड़ेगा, लाइक ये पाइप का ये स्पेस कितना है, ठीक है, इसको सेंटीमीटर क्यूब में। अब इसके लिए क्या करेंगे कि हम पहले आउटर रेडियस यूज करके बाहर वाला वॉल्यूम कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है, और फिर इनर रेडियस यूज करके अंदर वाला वॉल्यूम कैलकुलेट कर लेंगे और अब उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो फिर हमारे पास ये पाइप वाला वॉल्यूम आ जाएगा। यस यस मैम। ठीक है तो इसमें लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ बिगर सिलेंडर, यू कंसिडर इट एज अ सिलेंडर, तो बिगर मतलब या आउटर लिखो, ठीक है, आउटर सिलेंडर इज इक्वल टू पाई आर स्क्वायर एच। एंड अच्छा पहले लिखो क्या क्या दिया है इसमें। इनर डायमीटर इज दैट मींस व्हिच इज 24, आउटर डायमीटर इज 28 एंड द लेंथ ऑफ द पाइप इज 35, सो 22/7 एंड आउटर कितना है 28 सेंटीमीटर इनटू 35, सो 22/7 इनटू 28 इनटू 28 इनटू 35। Now 7 into 1 and 7 into 5 is 35. So this is centimeter cube you will get. Now you have to multiply. Please multiply and tell me what are you getting. And similarly, we will find out the volume of the inner cylinder. Which is again pi
by our square edge, which is R is how much? Kitna diya hai? 24. So 24 whole square into height is again 35. So this again go by 5. 22 into 24 into 24 into 5 centimeter cube. Okay. यू कैन डू वन थिंग, अभी आप इसको मल्टीप्लाई मत करो, आप एक ही बार करना. कैसे? आपको निकालना है मास ऑफ पाइप. यस हमना, आर यू देयर? सो मास ऑफ पाइप मीन्स वॉल्यूम ऑफ आउटर सिलेंडर माइनस वॉल्यूम ऑफ इनर सिलेंडर. Yes, Mridula? Yes, ma'am. Miraj, are you there? Yes, ma'am. Okay. चलिए यहाँ पे लिखिए. So 22 into this 28 into 28 into 5. ठीक है. Minus 22 into 24 into 24 into 5. Now I can see I'm getting 22 into 5 common. So I can take 22 into 5 common and then 28 square minus 24 square. Chaliye, ye kitna hoga? 2 into 5 is 10. 5 into 2 is the 110 into. Ye bataiye kitna aayega? 28 square minus 24 square. अब इसको कैलकुलेट करने के भी दो तरीके हैं. इसमें अगर आपको ये वाला फॉर्मूला याद है, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर विच इज इक्वल टू ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी, डू यू रिमेम्बर दिस थिंग? यस मैम. तो आपको कैलकुलेशन करने की जगह आप इसको ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं. सो वन टाइम यू विल एड 28 प्लस 24 एंड देन 28 माइनस 24. यस मिराज? यस मैम. कैलकुलेशन आप आंसर इज 22,880. चलिए गुड. अब मैं इसी को कंप्लीट कर देती हूँ, व्हिच आई एम डूइंग. सो 8 प्लस 4 इज 12 एंड देन 52 इनटू 4. चलो बताओ कितना आ रहा है ये. यस मिराज, आपने बोला अभी आंसर, बताइए. 22,880. यस, सेंटीमीटर क्यूब. ओके, अब ये आंसर आया सेंटीमीटर क्यूब में. यू हैव टू कन्वर्ट दिस थिंग इनटू ग्राम्स. सो अगेन यूज द कन्वर्जन स्केल. 1 सेंटीमीटर क्यूब इज इक्वल टू 0.6 ग्राम्स. नाउ 1 कितना दिया है? 1 सेंटीमीटर क्यूब इज इक्वल टू 0.6 ग्राम्स. ये दिया ना? यस. तो अब तो डायरेक्ट 1 सेंटीमीटर क्यूब ही दिया है. सो यू पुट दिस वैल्यू हियर. So 22880 multiply by 0.6 grams, right? Yani ki ye jo 1 centimeter cube tha, iski jagah I have written this thing. So my answer is in grams now. Is this point clear? Yes, ma'am. Chaliye. Kariye isko. So this is 6 by 10 into grams. So this 0 will go out and you multiply it by 6 and you will get the answer in grams. 6 8s are kitna hua? 48. Then carry 4. 6 8s are 48. And 4 is 52. 6 are 12. And 5 is 17. And 1. 6, 12. 13728 grams. Yes. So this is the answer. Yes, Amna? Okay. I think we should end the class today. We will do the next question in the next class.
And Miraj, as you are having your test, and if you require some classes, you can just inform about it at LearningView. So, Okay, then, I think for today it's enough. We will proceed in the next class. Thank you.